प्रमोद, अगर सिंगल गन शॉट सबने सुना है तो फिर गोली किसने चलाई? उस विवेक ने या फिर इस लड़की ने? अगर इस लड़की ने गोली चलाई तो फिर इस लड़की को किसने मारा? प्रमोद, और तो और इस गांव में इस लड़की को कोई भी नहीं पहचान पा रहा। प्रमोद, अगर गोली बाहर से चली है तो फिर गन शॉट के निशान यहां पर या फिर दीवार पर कहीं ना कहीं होने चाहिए, लेकिन वो भी नहीं है। आखिर ये कत्ल हुआ तो हुआ कैसे?